हेलो दोस्तों, वेलकम बैक विक्रम जी के दोस्तों चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों एक भाई की कमेंट आई थी कि भाई जो इसकी मोबाइल चार्जिंग है स्प्लेंडर प्लस की, तो जो इसकी स्विच है वो कैसी है, मतलब अच्छी क्वालिटी की है या फिर जो है वैसे लोकल मॉडल लगा है। तो यही हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। अपनी बाइक को हम देख सकते हैं यहाँ पर ओपन करवाया है। और दोस्तों एक प्रॉब्लम आ रही थी कि जो है इसमें जो 40 के ऊपर चलने पर इसमें सनसनाहट की आवाज़ आती है, उसको भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बाइक खुलवाया गया है। तो इसीलिए हमने दोनों टॉपिक को इसी वीडियो में हम कवर करने वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये मीटर रीडिंग का वायर है और इसको देखिए यहाँ से ये वायर पहले गया था और इसको एक भाई ने यहाँ से निकाल दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इस मीटर वायर को यानी कि सामने से करके निकाल के यहाँ पर बिल्कुल एकदम सीधा कर दिया है। तो उनका कहना था कि अगर ये सीधा हो जाएगा मीटर रीडिंग का वायर तो इसमें जो आवाज़ है सरसराहट वो ख़त्म हो जाएगी। ठीक, तो अब इसको हम चेक करेंगे चला के कि हाँ वो प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। बट उम्मीद करते हैं कि इन भाई ने कहा था कि ये प्रॉब्लम जो है लगभग 2-3 बाइकों में हमने सॉल्व किया है। ठीक है, तो अब ये रही दोस्तों आपकी मोबाइल चार्जिंग की स्विच। यहाँ पर आप देख लीजिए तो इतनी बड़ी स्विच दी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल चार्जर यहाँ पर लिखा हुआ है 639 और इसका जो है कनेक्शन इसके अंदर हुआ है। और ये मोबाइल चार्जिंग आप देख ही सकते हैं इस तरीके से जो है काफ़ी बड़ा स्विच दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो ये अच्छी क्वालिटी का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 नट भी दिया गया है इसको टाइट करने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इसका जो चार्जिंग वाला स्विच है दोस्तों ये भी काफ़ी अच्छा है और उसके बाद क्वालिटी भी बढ़िया है, जिससे कि अगर आप बाइक को चलाएंगे तो ज़्यादा अच्छे से मोबाइल चार्ज करेगी। और स्विच आप देख सकते हैं अच्छी क्वालिटी का। ये बाहर से बहुत मुश्किल इतना अच्छा मिलने वाला है दोस्तों। बाकी वो जो गोल गोल होता है ग्लैमर में लगा हुआ वो मिल सकता है, बाकी ये बहुत मुश्किल है और ये अच्छी क्वालिटी का दोस्तों। तो अब चलिए हम चला के इसको बाइक को देखेंगे कि आवाज़ का प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ कि नहीं। वीडियो पसंद आई चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल भी करना मत भूलें दोस्तों।